वेलकम टू महात्मा जी टेक्नो चैनल। और आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ कि कंप्यूटर और लैपटॉप की रैम कैसे बढ़ाएं। चलिए पहले अपनी कंप्यूटर की सेटिंग ओपन करनी है आपको। तो मैं सेटिंग ओपन कर लेता हूँ अभी। जिसमें मैं पहले पीसी पे जाके प्रॉपर्टीज़ चेक करूँगा पहले अपने कंप्यूटर की। और ये आप देख सकते हैं कि मेरी यहाँ पे रैम कंप्यूटर की 2 GB है। तो चलिए आगे स्टेप करते हैं। तो अभी हम विंडो मेमोरी डायग्नोसिस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद पहला ऑप्शन पे क्लिक करना है, रिस्टार्ट नाउ एंड चेक फॉर प्रॉब्लम। और जैसे कि मैं अभी क्लिक कर रहा विंडो मेमोरी डायग्नोसिस। तो आपको यहाँ से एक्सटेंड पे जाना है और उसके बाद आपको लोअर बटन जिससे आपको ना शुरू करना है। यहाँ पे आप बंद सेटिंग करेगा कर लेंगे बेसिक अब सेटिंग। सर गेम में कॉन्सेंट्रेट कर। उसके बाद डिफ़ॉल्ट पे फिर यहाँ पे फिर आपको ओके करना है क्योंकि आपको फील्ड टेस्ट करना है यहाँ पे अपनी रैम को डबल करने के लिए। उसके बाद आपको अप्लाई रिफ्रेश करना है, फिर से आप टेस्ट स्टार्ट कर देंगे। और आपको ये टेस्ट कम से कम 6 to 7 आवर्स के आपको ये कंप्यूटर ऑन रखना पड़ेगा जिसमें आपका ये पूरा प्रोसेस होएगा। उसके बाद ये देखिए अभी कुछ टाइम 12:56 हो चुका है। और ये देख सकते हैं आप कि हमारी रैम 4 GB हो चुकी है। तो देख सकते हैं कि ये जो ट्रिक है ये बहुत काम करती है और मैंने भी इसको ट्राई किया और अपनी कंप्यूटर की रैम बढ़ाई है। तो आप भी जाके ये ट्रिक अप्लाई करिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक लिंक है, उस पर जाके मेरे चैनल को लाइक करिए और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।